Hello students, how are you? In our previous class we completed the topic that was image formation by convex lens. We discussed the six positions of object and the image. Okay, now in today's class let us start to discuss about the image formation by concave mirror. Image formation by concave mirror. Okay, the first thing, these images are similar with the convex lens mirrors. Okay, so the same procedure we will follow it. The first position of object, that when object at infinity, फर्स्ट है जब ऑब्जेक्ट कहां पे रखा हो, इनफाइनाइट डिस्टेंस के ऊपर रखा हुआ हो. गॉट इट? सेम थिंग वी हैव टू डू. फर्स्टली ड्रॉ ए लेंस, एंड फॉर कॉनकेव लेंस इट्स माय सजेशन टू फर्स्टली ड्रॉ दिस एपरेचर. ओके, मेक ए स्ट्रेट लाइन, दैट इज एपरेचर, एंड देन टेक लेस कर्वेचर. ओके, in the mid of that draw the principal axis, draw a straight line of principal axis. Now it is becomes midpoint. Now draw the curvature. Okay, this is the right way to make this. Now same process we have to follow, equal distance f, same distance 2f, equal distance f, same distance 2f, that is f1, that is 2f1, that is f2, and that is 2f2. Okay, now the object is at infinity, since as per the given the object is at infinity, so the light rays which are per light rays will comes parallel to the principal axis. Okay, जो light rays होंगी वो क्या होंगी, principal axis के parallel. Suppose these are two light rays which are parallel to the principal axis. Now you know that the nature of concave mirror lens, that is diverging, so it diverges the light rays from the focus. तो ये क्या करेगा, लाइट रेज को फोकस से डाइवर्ज करता है. इट विल डाइवर्ज द लाइट रेज फ्रॉम फोकस. ओके, दीज आर पैरेलल लाइट रेज विच आफ्टर रिफ्रैक्शन दे बिकम्स डाइवर्ज. सो व्हेन वी एक्सपेंड देम देन दे मीट एट एफ वन, दे मीट एट एफ वन. ओके, सो अगेन द थ्री क्वेश्चंस, position, second is size, and third is nature of image. Okay, where the light rays are intersecting, they are intersecting when we are expanding them, and they are intersecting at f1, they are meeting at f1, so the position of image is at f1. Second, size, since both light rays, that point's light ray and that point's light ray are at a small point f1, so the size is point size, or we can also say that very very small. Okay, third point is nature, is they are really meet with each other or they are meet with when we are expanding them. Since they are meeting when we expand them, so the nature is virtual and erect. Okay, so the nature becomes virtual and erect. Here one diagram of the infinity light rays is also in our syllabus, and that is when light rays are incident on concave lens obliquely. When incident light rays, when light rays
from infinity incident on concave lens obliquely अगर गिरे, ये तो पैरेलल थी, अगर लाइट रेज क्या हो ऑब्लिक्यूली गिरे तो इमेज कहां पर बनेगी? गॉट इट? हमेशा याद रखना, इन्फिनिटी से आने वाली लाइट रेज की इमेज या तो फोकस पर या फोकल पॉइंट पर बनती है, ये एक तरीके से यूनिवर्सल ट्रूथ है, तो ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है लेकिन अपने सिलेबस में है तो इसलिए अपन इसको ड्रॉ कर रहे हैं। ओके, ड्रॉ द लेंस, कर्वेचर लेस होना चाहिए, वो थोड़ा सा आप ध्यान दे लेना। और वन मोर थिंग, एक जो आप लोग जनरली डायग्राम में जो मिस्टेक करते हैं, कई बार क्या करते हैं आप लोग, लाइट रेज को यहां से इसी पोर्शन से आप निकाल देते हैं, ये नहीं होना चाहिए। लाइट रेज जो है ये सेकंड सरफेस को पार करते हुए होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि लाइट रेज आपने यहीं से बैंड कर दी, आपने मान लीजिए फोकस पॉइंट छोटा ले लिया तो लाइट रेज यहां से निकल गया, ऐसा नहीं हो। लाइट रेज कहां को जाए? सेकंड जो सरफेस है, तो सेकंड रिफ्रैक्टिंग सरफेस है उसको क्रॉस करे, ये जरूर आप लोग कंसिडर कर लेना। गॉट इट? नाउ अपन लाइट रेज ले रहे हैं जो ऑब्लिक्यूली इंसिडेंट होती है, तो पहले तो अपन को ड्रॉ करना है F2F, that is F1, that is 2F1, that is F2 and that is 2F2, okay, clear? अब light rays को अपने को obliquely यहाँ पर incident करना है, तो अपन यहाँ पर जो 3 light rays जो consider करेंगे, वो करेंगे, एक तो ये 2F पर आने वाली है, 2F की तरफ directed, सेकेंड लेंगे अपन जो एफ की तरफ डायरेक्टेड है, और थर्ड लेंगे जो ऑप्टिकल सेंटर है उससे जो पास आउट हो रही है। ऑप्टिकल सेंटर वाली तो स्ट्रीट निकल जाएगी, उसमें तो कोई इशू नहीं है क्योंकि ऑप्टिकल सेंटर से पास होने वाली लाइट रेज हमेशा कहां चलती है? बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में। ओके, सेकंड, द लाइट रेज जो फोकल पॉइंट की तरफ डायरेक्टेड है, किसकी तरफ है? फोकल पॉइंट की तरफ, यानी कि F2 की तरफ डायरेक्टेड है, इट बिकम्स पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस। और थर्ड, जो 2F से आ रही है, 2F2 की तरफ डायरेक्टेड है, वो बैंड भी होगी 2F2 की तरफ डायरेक्ट होते हुए। That like this. Okay? Now, तीनों light rays को अगर अपन पीछे expand करें, तो ये तो यहां पर आई, okay? Second, इसको अगर अपन पीछे की साइड एक्सपेंड करें, देन इट ऑल्सो कम्स, व्हेन इट कम्स बैकवर्ड, देन दीज लाइट रेज मीट एट फोकल प्लेन। थोड़ा सा स्केल से आप करोगे तो ज्यादा क्लियरली आएगा। तो ये मीट कहां पर करती हैं? एट फोकल प्लेन। तो यहां पर जो पॉइंट्स आएंगे, गॉट इट, इमेज फॉर्मेशन समझ में आ गया होगा आप लोगों के, ओ से पास होने वाली सीधी निकल जाएगी, F2 की तरफ डायरेक्टेड प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, और 2F2 की तरफ डायरेक्टेड डाइवर्ज फ्रॉम 2F2। ओके, अगेन 3 क्वेश्चंस, पोजीशन, साइज एंड नेचर। पोजीशन एट ए पॉइंट ऑफ फोकल प्लेन,
कहाँ पर मिलेगी लाइट रेज? फोकल प्लेन के किसी एक पॉइंट के ऊपर ये मिलती है, दैट इज फोकल प्लेन. ओके, साइज, इफ वी कंसिडर द साइज, देन थ्री लाइट रेज आर इंटरसेक्टिंग एट ए पॉइंट. अगेन साइज इज पॉइंट साइज. ओके, क्लियर. थर्ड, नेचर, सिंस दे आर इंटरसेक्टिंग व्हेन वी आर एक्सपेंडिंग देम, सो दैट इज वर्चुअल. एंड इरेक्ट, सो नेचर वाइज इट इज वर्चुअल एंड इरेक्ट. गॉट इट? सो दिस इज द इमेज व्हेन द लाइट रेज आर इंसिडेंट फ्रॉम इंफिनिटी ऑब्लिक्विली. ओके, क्लियर. नाउ द नेक्स्ट वन इज नेक्स्ट जो इमेज आती है, अब चाहे ऑब्जेक्ट को आप कहीं पर भी रख दे, सिमिलर इमेज फॉर्मेशन यहां पर होता है. देयर इज सिमिलर इमेज फॉर्मेशन फॉर ऑल द रिमेनिंग पोजीशंस. जितनी भी रिमेनिंग पोजीशंस हैं, एक ओ वाली को छोड़कर, क्योंकि ओ पर जो आएगा तो उसका सिमिलरली जो कॉन्वेक्स के लिए अपन ने बात किया है कि भाई ओ पर ही बनेगा, उसको छोड़ दीजिए. बाकी जितनी भी अपन ने उसमें स्टडी की, यानी कि 2F2 के बियॉन्ड, एट 2F2, बिटवीन 2F, सॉरी, एट बियॉन्ड 2F1, एट 2F1, बिटवीन 2F1 एंड F1, एट F1, बिटवीन F1 एंड O, वो जो अपन ने 4 जो इमेजेस बीच में कंसिडर करते हैं, वो सभी के लिए यहाँ पर सेम डायग्राम बनता है. क्या बनेगा यहाँ पर? सेम डायग्राम बनेगा. और उसके लिए अपन बात करें तो पोजिशन जो बनेगी, दैट इज वैन ऑब्जेक्ट एट फाइनाइट डिस्टेंस, फाइनाइट या जिसको अपन बोल सकते हैं सर्टेन डिस्टेंस, जब एक सर्टेन डिस्टेंस पर हो, या अपन बोल सकते हैं बिटवीन, व्हेन ऑब्जेक्ट एट बिटवीन इंफिनिटी एंड ओ, इंफिनिटी और ओ के बीच में. इन्फिनिटी इनफाइनाइट हो गई, ओ सर्टेन हो गया, तो और इन्फिनिटी के बीच में कहीं पर भी सिचुएटेड हो, चाहे वो 2F1 के आगे हो, चाहे F1 2F1 के बीच में हो, चाहे F1 पर हो, चाहे F1 और O के बीच में हो, सेम डायग्राम फॉर्मेशन यहां पर होता है. लेट मी ड्रॉ इट. सेम प्रोसेस अपने को फॉलो करना है. Make straight lines, make curvature. Okay, थोड़ा सा कर्व जरूर कर लेना, बाकी तो कोई इतना मैटर नहीं है. कॉन्वेक्स कॉनकेव सा लगे और तो कोई ज्यादा मैटर नहीं है. Now, equal distance. One minute. Little bit tilt it is. That's okay. I think we can use it. That is O, that is 2F1 and that is 2F2. Same F1, 2F. That is F1, that is 2F1, that is F2, that is 2F2. Okay, now we have to place the object anywhere you can place. You can place above 2F1, at 2F1, between 2F1 and F1, F1 and between F1 and O. All of these, there is a single diagram. Suppose I am placing, that is at between 2F1 and F1. Okay, the first light ray, which is parallel to the principal axis, will diverge from focus. जो light ray principal axis के parallel है वो क्या होगी? Focal point से diverge. Second,
The light ray which is passing through the optical center will emerge out in a straight line. Now if we expand them, then it will this, and if we expand them, then it will on the same path. So here these light rays are intersecting. यहाँ पर दोनों light rays intersect कर रही हैं. Got it? So image की जो position आएगी, position of image कहाँ पर बना है? Between F1 and O. Second size, third nature. If we consider the size, then this object and this is image, so it is small sized. Nature, since they are intersecting when we are expanding them, so that is virtual and erect. Okay, clear? अगर आपको और कोई इमेज बनाने का मूड है तो भी आप आज इजीली यू कैन ड्रॉ इट. सपोज जैसे मैंने इस बार ऑब्जेक्ट जो है वो 2F1 पर रख दिया, तो ये तो लाइट रेज ऐसी चलेगी और O से पास होने वाली कहाँ चलेगी? स्ट्रेट. तो अगेन कहाँ पर आ गया? बिटवीन F1 एंड O. सपोज कीजिए मैंने इसको थोड़ा और आगे रखा, सेम डायग्राम है ये, दिस वन अगेन पैरल वाल तो वैसी जाएगी, ऑप्टिकल सेंटर वाली अगेन स्ट्रेट लाइन पास आउट होगी. सो सेम डायग्राम यहां पर फॉर्मेशन होता है. क्लियर? सो दीज आर द इमेज फॉर्म, द डायग्राम्स ऑफ इमेज फॉर्मेशन बाय कॉनकेव लेंस. ओके, नाउ आफ्टर दैट लेट मी मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक ऑफ आवर चैप्टर, दैट इज लेंस फॉर्मूला. दैट इज लेंस फॉर्मूला. व्हाट इज द लेंस फॉर्मूला? इट इज सिमिलर विद द मिरर फॉर्मूला. व्हाट इज द मिरर फॉर्मूला? द रिलेशनशिप बिटवीन ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, इमेज डिस्टेंस एंड फोकल लेंथ ऑफ ए मिरर इज कॉल्ड मिरर फॉर्मूला. सिमिलरली हियर द रिलेशनशिप, इट इज द रिलेशनशिप between u, that means object distance, v, that means image distance, and f, that is focal length of lens. Lens के लिए जो u, v, f, यानी कि object distance, image distance और focal length के बीच का जो formula होता है, that is known as lens formula, and it is 1 upon F is equals to 1 upon V minus 1 upon U. अब देखो मिरर की केस में अपन ने क्या लिया था यहां पर, दैट वॉज प्लस. यहां पर किसका साइन था? प्लस का. जबकि लेंस के अंदर किसका आ जाएगा? दैट इज माइनस. क्यों? बिकॉज नेचर बदल गई. जो वहां पर कॉनकेव की नेचर थी वो यहां पर कॉन्वेक्स की है. प्लस उसमें लाइट रेज रिफ्लेक्ट हो रही थी, रिफ्लेक्ट होकर इस साइड में मिल रही थी, यहां पर रिफ्रैक्ट होकर इस साइड में मिलती हैं. ओके, तो सेम यहां पर वही कार्टेशियन साइन कन्वेंशन सिस्टम और ड्रॉ करेंगे. हालांकि अपने सिलेबस में नहीं है फॉर्मूला, तो अपने को क्या आएगा? दैट इज 1 अपॉन वी इक्वल्स टू 1 अपॉन एफ इक्वल्स टू 1 अपॉन वी माइनस 1 अपॉन यू. गॉट इट? नेक्स्ट टॉपिक आता है, दैट इज मैग्निफिकेशन ऑफ लेंस. पहली तो मैग्निफिकेशन की वही डेफिनेशन के अकॉर्डिंग, द रिलेशनशिप बिटवीन द फोकल, द रिलेशनशिप बिटवीन द ऑब्जेक्ट हाइट एंड इमेज हाइट. मैग्निफिकेशन क्या होता है? रेशियो या रिलेशनशिप ऑफ एच डैश एंड एच, इमेज हाइट और ऑब्जेक्ट हाइट, उनका जो रिलेशनशिप होता है उसको अपन क्या बोलते हैं? मैग्निफिकेशन. तो सिमिलर पहला तो फॉर्मूला वही रहेगा, एम इज इक्वल्स टू एच डैश अपॉन एच, the height of image divided by height of object. Got it? और अगर अपन बात करें, m is also related, magnification is also related with
v एंड u, v और u के साथ भी रिलेटेड है, तो m इज इक्वल्स टू होता है v अपॉन u, वहां पर था माइनस v अपॉन u, यहां पर क्या हो गया प्लस v अपॉन u। सिंपल सा बात है, जो मिरर में जो प्लस वैल्यू थी वो यहां पर माइनस है और जो वहां पर माइनस थी वो यहां पर प्लस है। तो इन दोनों को अगर अपन कंबाइन करें तो जो कंबाइन फॉर्मूला अपन बना सकते हैं m इज इक्वल्स टू h डैश अपॉन h इज इक्वल्स टू v अपॉन u। This is the formula of magnification for the lens. Okay? इसके बाद जो points हैं magnification से related, जो अपन ने mirrors में जो point discuss किए थे वो same रहेंगे, क्योंकि मैंने clearly उस time पर ही बोला था that is the terms, the values, जो अपन values का जो अपन consideration करते हैं वो same रहता है mirror के लिए और lens के लिए। ओके तो फटाफट उसको अपन रिवाइंड कर लेते हैं, फिर अपन ट्राई करते हैं वन और टू न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने की। ओके जो अपन ने कंसिडर किया था उनको फटाफट साइड में लिख लेते हैं ताकि अपन उसको रिवाइज कर लें। फर्स्ट ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दी जाती है वो हमेशा कैसे लेनी है नेगेटिव। सेकंड ऑब्जेक्ट अगर हाइट दी हुई हो तो वो कैसे लेनी है अपने को पॉजिटिव। थर्ड एफ फोकल लेंथ, फोकल लेंथ में दो केस थे, अगर कॉनकेव है या कॉन्वेक्स है। अगर कॉनकेव है तो हमेशा नेगेटिव लेनी है, कॉन्वेक्स है तो हमेशा पॉजिटिव लेनी है, चाहे एफ हो चाहे आर हो। गॉट इट, अंडरस्टैंड। जब अपन न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं तो न्यूमेरिकल सॉल्व करने के बाद अपने पास आंसर आता है m या h डैश, और वो या तो पॉजिटिव आएगा या कैसा आएगा नेगेटिव। अगर नेगेटिव आता है तो उसका मतलब है वर्चुअल एंड सॉरी नेगेटिव आता है तो दैट मींस रियल एंड इन्वर्टेड, और अगर पॉजिटिव आता है तो दैट मींस वर्चुअल एंड इरेक्ट। ओके थर्ड कंसिडरेशन जो अपन ने किया था m की वैल्यूज, न्यूमेरिकल वैल्यूज जो हैं प्लस माइनस को छोड़कर, प्लस माइनस का मीन्स ये है या तो वन हो सकती है या लेस देन वन या फिर मोर देन वन, लेस देन वन या मोर देन वन। अगर वन है तो उसका मीन्स इक्वल, लेस देन वन का मतलब स्मॉल और मोर देन वन का मीन्स लार्ज होगी। गॉट इट, अंडरस्टैंड। अब इसके लिए कंडीशन की बात करें तो ये आता है जब एच डैश इज इक्वल्स टू एच हो। स्मॉल कब आएगी, जब एच डैश की वैल्यू एच डैश की एच के मुकाबले कम हो, और ये कब आएगा जब एच डैश इज ग्रेटर देन एच। क्लियर, ये अपन ने लास्ट के अंदर अपन ने कंसिडर किया था, मतलब लास्ट जो टॉपिक था अपना न्यूमेरिकल्स का उसमें अपन ने कंसिडर किया था, तो फटाफट अपन इसको रिवाइज कर लिया। नाउ लेट वी स्टार्ट टू डिस्कस अबाउट द न्यूमेरिकल्स, लेंस रिलेटेड न्यूमेरिकल्स को कंसिडर करते हैं बिल्कुल सिमिलरली जैसे अपन ने मिरर्स के केस में अपन ने उनको सॉल्व किया था, शॉर्ट आउट किया था। सिमिलरली वी हैव टू सॉल्व दीज क्वेश्चंस, बिल्कुल वैसा ही अपन यहाँ पर उनको सॉल्व करेंगे। Okay, the first question is the focal length of a concave lens is 30 centimeter. That means firstly अपने को क्या given है, focal length अपने को given है यानी कि f कितनी 30 centimeter, और mirror का lens कौन सा बोला है concave, concave के केस में f कैसी होगी that is negative। Okay, सेकेंड अपने को बोल रहा है इफ ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट 15 सेंटीमीटर फ्रॉम द लेंस, अगर ऑब्जेक्ट 15 सेंटीमीटर दूर रखा हुआ हो, यानी कि सेकेंड अपने को क्या दे दिया ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, यानी कि u अपने को गिवन है वो कितना है 15 सेंटीमीटर, और एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू u हमेशा कैसा लेना है नेगेटिव। तो अब अपने को फाइंड आउट करना है इमेज पोजीशन, सेकंड मैग्निफिकेशन,
इमेज पोजीशन मैग्निफिकेशन यानी कि नेचर और साइज को अपने को फाइंड आउट करना है. गॉट इट? अंडरस्टैंड? सबसे पहले अपन इमेज फॉर्मेशन को कंसिडर करें. इमेज पोजीशन भी बोला जा सकता है या इमेज डिस्टेंस मींस वी अपने को फाइंड आउट करना है. गॉट इट? द फॉर्मूला इज 1/f = 1/v - 1/u. ये था फॉर्मूला. इसको इधर ले आओ तो 1/v बचेगा, तो क्या बच जाएगा? 1/f + 1/u = 1/v. इस 1/v को पीछे लिख दूं तो कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा. तो 1/v = कितना हो गया? 1/f + 1/u. ओके, नाउ पुट द वैल्यूज. 1/v = 1/f. f कितना है? -30 cm. प्लस u कितना है? -15. साइन जो है वो ऊपर ले लीजिए, तो दैट इज -1/30 - 1/15. दोनों का एलसीएम ले तो दैट इज 30. हाउ मेनी टाइम? 1 टाइम. तो 1 × 1 दैट इज -1. हाउ मेनी टाइम? 2 टाइम. सो दैट इज 2 × 1 दैट इज -2. -3/30. तो v = आ गया 30/-3 यानी कि -10 cm. माइनस का मीन्स उस साइड में. गॉट इट? तो v अपन ने फाइंड आउट कर लिया कितना आया, दैट इज -10 cm. सेकेंड अपन को फाइंड आउट करना होता है मैग्निफिकेशन. सेकेंड जो वैल्यू अपने को फाइंड आउट करनी है वो क्या है? दैट इज मैग्निफिकेशन. एज यू नो अभी अपन ने फॉर्मूला डिस्कस किया था, m = h'/h, h और h' दिया हुआ नहीं है, तो सीधा सीधा क्या बन जाएगा? दूसरा फॉर्मूला था m = v/u. ओके, नाउ पुट द वैल्यूज. m = v कितना आया? -10. u कितना है? -15. माइनस से माइनस कट, तो दैट इज 2/3. 5 से कट किया तो कितना आ गया? 2/3. ओके, और पूरा सॉल्व करोगे तो m की वैल्यू कितनी होगी? 0.67. m की वैल्यू कितनी आई है? दैट इज 0.67. सिंस इट इज पॉजिटिव, सो इमेज इज पॉजिटिव आ रही है, इसलिए इमेज कैसी है? वर्चुअल, इरेक्ट. वर्चुअल है और कैसी है? इरेक्ट है. प्लस जो वैल्यू है दैट इज लेस देन 1. वैल्यू कितनी है? लेस देन 1. तो लेस देन 1 होने के कारण क्या होगी? स्मॉल. एंड स्मॉल, स्मॉल भी आप कंसिडर करना चाहे तो कितना लिख सकते हैं? 2/3 ऑफ ऑब्जेक्ट. ऑब्जेक्ट जो है उसका कितना? 2/3. गॉट इट? अंडरस्टैंड? तो इस तरीके से अपन न्यूमेरिकल्स को शॉर्ट आउट करते हैं. क्लियर? इसी तरह से अगर यहां पर अगर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन सेम क्वेश्चन है, तो प्रैक्टिस के लिए आपको नोट्स के अंदर छोड़ रहा हूं, आप लोग खुद प्रैक्टिस करना उसकी. नहीं आए तो अपन यहां पर बात करेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें ऑब्जेक्ट की हाइट दी हुई हो, h दिया हुआ हो, तब अपन उसको किस तरीके से शॉर्ट आउट करते हैं. कुछ वैल्यूज तो यहां पर आ जाएंगी, थोड़ा इसी से काम चला लेते हैं, फटाफट उसको डिस्कस कर लें. एन ऑब्जेक्ट ऑफ 5 cm इन हाइट, यानी कि आपको क्या दिया हुआ है? ऑब्जेक्ट हाइट आपको दी हुई है, h इज गिवन, और वो कितना दिया हुआ है? 5 cm. एंड यू नो दैट h हमेशा कैसा होगा? दैट इज पॉजिटिव. इज प्लेस्ड 25 cm अवे, यानी कि आपको फोकल लेंथ दे दी, सॉरी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दे दी कितनी? 25 cm. ओके, और u हमेशा कैसा होता है? दैट इज नेगेटिव. ऑफ ए कॉन्वर्जिंग लेंस हैविंग फोकल लेंथ 10 cm. कॉन्वर्जिंग लेंस जिसकी फोकल लेंथ 10 cm. अब कॉन्वर्जिंग लेंस कौन सा होता है? दैट इज कॉन्वेक्स.
ओके, और कॉन्वेक्स के लिए एफ कैसी होगी, दैट इज पॉजिटिव। अब अपने को फाइंड आउट करना है, कैलकुलेट द पोजिशन साइज एंड नेचर ऑफ इमेज, पोजिशन साइज और नेचर ऑफ इमेज अपने को फाइंड आउट करना है। ऑटेट, तो सबसे पहले अपन निकाले पोजिशन ऑफ इमेज, एंड यू नो दैट 1 upon v = 1 upon f + 1 upon u, 1 upon v = 2, अभी फॉर्मूला ड्रॉ किया था तो डिस्कस करने की जरूरत नहीं है ना। चलो 1 upon f, f कितना दे रखा है 10 सेंटीमीटर प्लस u दैट इज -25, सॉर्ट आउट करोगे तो 1 upon 10 प्लस ऊपर ही प्लस रह जाएगा, ये कितना हो जाएगा -1 upon 25। 1 upon v = दोनों का एलसीएम कितना हो गया 50, हाउ मेनी टाइम 5 टाइम तो दैट इज 5, हाउ मेनी टाइम 2 टाइम तो दैट इज -2, तो आंसर कितना आ गया यहाँ पर दैट इज 3 upon 50, तो v = कितना आ गया 50 upon 3। अब आप लोग गलती क्या करते हो, 1 upon v निकाल कर छोड़ देते हो, हमने को v निकालना है, अपने को क्या निकालना है v, तो ये रिवर्स होगा, तो इसको जरूर याद रखना, बहुत से बच्चे यहीं पर इसको क्वेश्चन में गड़बड़ यहाँ कर डालते हैं, इसी को लिख देते हैं v, दैट इज 1 upon v नॉट द v, तो v = कितना आया दैट इज 50 upon 3, 50 upon 3 को करोगे तो दैट इज 16, 3 जा 48, 2 बच गया तो 2 का कितना होता है 67, तो आंसर इज v = 16.67। ओके, सेकेंड अपने को निकालना है, अब अपने को यहां पर दिया हुआ है इमेज ऑब्जेक्ट हाइट दी हुई है, इसलिए मैग्निफिकेशन की जगह पर अपन क्या निकालेंगे, दैट इज हाइट ऑफ इमेज, यानी कि एच डैश अपन कैलकुलेट करेंगे। व्हाट इट, फॉर्मूले की अपन बात करें तो m इज इक्वल्स टू था h डैश अपॉन h इज इक्वल्स टू v अपॉन u, m से अपनी को कंसिडरेशन नहीं क्योंकि अपन h डैश निकाल रहे हैं, तो h डैश इज इक्वल्स टू क्या हो गया h डैश अपॉन h इज इक्वल्स टू v अपॉन u, सो h डैश इज इक्वल्स टू h डैश अपॉन h इज इक्वल्स टू v अपॉन u, सो h डैश इज इक्वल्स टू v इनटू h डिवाइडेड बाय u, वैल्यूज पुट कीजिए, v कितना आया है, अब ये पॉइंटों में रखें या पूरा वो लिख लें अपनी मर्जी है, तो पूरा ही मैं लिख लेता हूँ ताकि सॉल्व करने में आसानी रहे। h, h कितना दे रखा है 5 अपॉन u, u कितना दे रखा है -25, तो दैट इज 50 upon 3 मल्टीप्लाइड -25 मल्टीप्लाइड 5। ओके क्लियर, हाउ मेनी टाइम 5 टाइम -5 से इसको करोगे तो दैट इज -10, तो दैट इज -10 upon 3, कितना आ गया दैट इज -10 upon 3, तो एच डैश इज इक्वल्स टू -10 upon 3, पूरा शॉर्ट आउट करोगे तो दैट इज -3.33 सेंटीमीटर। ओके, अब बात आती है किसकी, वही क्वेश्चंस वही आंसर, इमेज की पोजीशन साइज नेचर के बारे में बताना, सो इमेज इज सिंस इट इज नेगेटिव सो इमेज इज रियल इन्वर्टेड, इमेज कैसी है रियल प्लस इन्वर्टेड, आगे इनका कंपैरिजन कर लीजिए, ये कितना है 5 सेंटीमीटर, ये कितना है 3.3 स्मॉल हो गया, एंड स्मॉल देन ऑब्जेक्ट, इमेज जो है वो रियल है इन्वर्टेड है और स्मॉल देन ऑब्जेक्ट है, गॉट इट अंडरस्टैंड, तो कुछ इस टाइप के न्यूमेरिकल्स लेंसेज के लिए कंसिडर किए जाते हैं। ओके, वन मोर टाइप के न्यूमेरिकल्स हैं जो अपन एक नेक्स्ट टॉपिक आएगा पावर, उसको अपन जब स्टडी करेंगे तो उसके बाद आपको समझ में आएंगे कि पावर से न्यूमेरिकल्स किस तरह से शॉर्ट आउट किए जाते हैं। ओके, I think you all students got the topics of today's class. More about that we will discuss in next class. Thank you.